हेलो दोस्तों, पिंटू मेडिसिन फार्मेसी अपने चैनल पिंटू मेडिसिन फार्मेसी अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग चर्चा करेंगे फीवर, कफ, कोल्ड, इसके क्या कारण हैं, क्या लक्षण हैं, इसमें क्या टिप्स फॉलो किया जाए और कौन कौन सी इसमें मेडिसिन दिया जाए। चलिए चर्चा करते हैं। आज वायरस से इन्फेक्शन फैलता है। मौसम चेंज होने पर सर्दी बुखार हो जाता है। देखिए लिखा हो गया है जुलाई महीने में इन्फेक्शन ज़्यादा होता है। इस जो महीना चल रहा है इसमें मौसम बदलने से इन्फेक्शन ज़्यादा होता है, क्योंकि इसमें बरसात होता है। बरसात के बाद फिर मौसम गर्म हो जाता है। मौसम में बदलाव होने के कारण, चेंज होने के कारण ये सब दिक्कत होता है। लिखा गया क्योंकि बार बार चेंज होता रहता है। सर्दी खांसी, इसी कारण बुखार, पूरे शरीर में दर्द भी हो जाता है। क्या कारण है, लक्षण क्या है इसमें सर्दी, बुखार, खांसी, सर में दर्द, पूरे बदन में दर्द रहता है और फीवर 103 डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है। देखिए लिखा गया है बार बार छींक आना, गला खराब हो जाना, पूरे बदन में दर्द होना आदि। इसमें क्या क्या टिप्स फॉलो करना चाहिए। सर्दी होने पर गर्म पानी में नींबू डालकर पीने से सर्दी में आराम मिल जाता है। बुखार होने पर हल्का भोजन करना चाहिए। बेड रेस्ट करना चाहिए। बेड रेस्ट दोस्तों अगर करेंगे आप तो आपका जो इन्फेक्शन है, पूरे बदन में दर्द, बुखार, सर्दी बहुत जल्दी ठीक होगा। और ताज़ा खाना खाना चाहिए। बस का खाना एकदम नहीं खाना चाहिए, क्योंकि ताज़ा खाना खाएंगे तो आप बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे। इसमें कौन कौन से मेडिसिन दिया जाता है। कैप्सूल, मोक्सिकाइन से बीपी, बीआईडी का मतलब होता है सुबह और रात को सोते समय खाना खाने के बाद। टैबलेट जेरोडाल पी, इसमें एसिक्लोफेनक 300, इसमें इसमें एसिक्लोफेनक 100 mg और पैरासीटामॉल 325 mg मिला रहता है। ये बुखार और पूरे बदन में दर्द उसके लिए है। वाइसलोन 5 mg बीआईडी देना है, इसको 3 टाइम देना है। कैप्सूल पेंटाप डी, ओडी, देखिए ओडी लिखा हुआ है, इसे खाली पेट देना है। और सिरप एस्थाकाइन एलियस 10 ml TDS 3 टाइम दे सकते हैं। और मॉन्टेरियल ओडी रात में सोते समय। लेक्टार, आप इसको 7 दिन चलाइए, बेस्ट रिजल्ट मिलेगा दोस्तों। सर्दी खांसी बुखार आपका ठीक हो जाएगा। अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो इस मेडिसिन को चलाइए, क्योंकि मैं वही मेडिसिन सब्सक्राइब करता हूं जो मैं अपने क्लिनिक पर चलाता हूं और इसका बेस्ट रिजल्ट मिलता है। जय हिंद दोस्तों। बस एक छोटी सी वीडियो में बस इतना ही। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि मैं जो भी मेडिसिन सब्सक्राइब करता हूँ अपने प्रैक्टिस में फॉलो करने के बाद ही करता हूँ, कि जिससे अगर आप लोग अपने पेशेंट को चलाएं तो आप लोगों को रिजल्ट मिले। जय हिंद, जय भारत।